देखो अब मैंने मशीन पूरी फ्रंट लोडिंग है। अब इसमें वॉशिंग मशीन है, एचपी मोटर, बंपर, असेंबली पैक करेंगे। ये हमारी असेंबली है। मैंने इसमें करेंगे पानी वाला, पानी का कनेक्शन करते रहेंगे। सारी मशीन हो चुकी है असेंबल। मेरी मशीन फाइनल हो चुकी है। अब मैं इस पर कंप्लीट ऊपर ढक्कन लगाऊंगा। मशीन असेंबल करने लगे हैं। 4 नट लगा दी हमने, आधी कंप्लीट हो चुकी है और इसकी पीसी भी लगानी रहेगी है और सारी कंप्लीट हो चुकी है मशीन। अब हम ये लगाएंगे इस पर, ये हमें इसमें फिट करना है। इसी करके ये भी ये